वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल क्वांटम जेसन सॉल्यूशन 2.0। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक नया टूल। उस टूल का नाम है एंड्रॉइड टेरेटरी टूल। आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि आप इस टूल को किस तरह डाउनलोड करेंगे, किस तरह इंस्टॉल करेंगे, किस पर्पज के लिए यूज करेंगे और कैसे यूज करेंगे। तो चलते हैं इंस्टॉलेशन पर। आपने सिंपली इसको डाउनलोड करने के लिए हमारी साइट विजिट करनी है। हमारी साइट का नाम है क्वांटम जेसन सॉल्यूशन .com। इस तरह आपका साइट ओपन हो जाएगी। मैं इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये देखिए आज का टूल है एंड्रॉइड टेरेटरी टूल। ये आपने टॉपिक से इंस्टॉल करना है। ये देखिए एंड्रॉइड टेरेटरी टूल इस तरह आपके पास ओपन हो जाएगा। मैं अपने यहाँ पे क्लिक कर देना है, ये ओपन हो जाएगी पोस्ट। आपने हमने थोड़ा सा इंट्रो दिया, आपने इसको बटन राइट से आपको पता चल जाएगा ये किस टूल यूज है और इसमें न्यू अपडेट में क्या है। ये देखिए इसके फीचर दिए हमने। आपने इसमें पढ़ना है इसके न्यू अपडेट में हमने बताया है ये किस किस पर्पज के लिए यूज है। इसमें नई अपडेट में क्या चीज न्यू ऐड हुई है। ये नेटवर्क डाउनलोडिंग, बैटरी ऑप्टिमाइजेशन, फिर मेरा अपडेट है, डाटा बैकअप है, रिस्टोर है। ये वन क्लिक पे हर चीज आपको क्लिक देगा। देखिए ये हाउ टू यूज एंड्रॉइड टेरेटरी टूल। आप इसको किस तरह यूज कर सकते हैं, हाउ टू डाउनलोड, आप इसको किस तरह डाउनलोड करेंगे और इसका कंक्लूजन हमने दिया है आपसे। ये देखिए आपको डाउनलोड बटन नजर आ रहा होगा, आपने यहाँ पे क्लिक करके इसको डाउनलोड कर लेना है। इसका पासवर्ड है ये देखिए पासवर्ड, इसका एक्सट्रैक्ट पासवर्ड है। इसको कॉपी कर लेते हैं हम। आपने डाउनलोड बटन पे क्लिक करके डाउनलोड करना है। मैंने डाउनलोड किया हुआ है। तो ये देखिए आप लोग करते हैं, ये देखिए डाउनलोड करने के बाद इस तरह ओपन हो जाएगा, मेरा फाइल आ जाएगी आपके पास। आपने इसको राइट क्लिक करना है, एक्सट्रैक्ट करना है। देखिए यहाँ पासवर्ड मांग रहा है, ये देखिए ये पासवर्ड है। आपने कॉपी करना है, एक्सट्रैक्ट होगा, स्टार्ट हो गया है। ये थोड़ा सा टाइम लेगा। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दोबारा नहीं भूलना। वीडियो अच्छी लग रही होगा तो लाइक जरूर करें। ये देखिए इस फोल्डर को ओपन कर देना है और ये देखिए ये लास्ट में बड़ा है, इसको राइट क्लिक करके रन एज एडमिनिस्ट्रेटर कर देना है। इसको यस कर देना है यहाँ से। ये देखिए आपके पास इस तरह का ओपन हो जाएगा इंटरफेस। ये देखिए वीडियो टैब एंड्रॉइड सैमसंग क्लोमो कॉलकॉम एक्सोमी हवावे इसको ये इसके लिए वीडियो टैब में मूड को वीडियो टैब मेगा मूड ये एचडी वीडियो ये देखिए बहुत सारे इसमें दे गए। ये नहीं आ रहा आपका ये भी अपनी सीट का ये नंबर होता है। ये एक और होता है उसमें ऑन टाइम है वो मिलाना होता है, उससे आपको ये मिल जाएगा। ये देखिए ये दी रही है सारा कुछ इसका सारा नया आइटम दी है इसमें। तो गाइस ये थी आज की हमारी वीडियो। आपने अपने कमेंट सेक्शन में बताना है हमारी वीडियो आपको कैसी लगी। और वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक जरूर करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलना और इस तरह की मज़ीद अपडेट्स देखने के लिए बेल आइकन को दोबारा नहीं भूलना। अल्लाह हाफ़िज़।